my brother, sister and friends. This is Sanji from California, USA. As you can see, this beautiful Pacific Ocean, जो कि बहरुल काहिल कहलाता है, दुनिया का सबसे बड़ा बहर। और अभी यहाँ से मैं नीचे उतर के आपको दिखाती हूँ। इससे आगे जाना मना किया हुआ है क्योंकि ये रास्ता आगे का ख़तरनाक है। यहाँ पे पानी बहुत डीप है। ये देखिए, और मेरे बाजू में यहाँ पर देखिए बहुत खूबसूरत प्लांट्स। मेरे तो बाल भी उड़ रहे हैं इसके साथ साथ। एनीवेज, have a great day to everyone. God bless everyone and God bless America. Take care.